बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के ऊपर जो मिसाइल हमला हुआ, हम इसको सिर्फ इंडिया की नज़र से देख रहे थे और ये समझ रहे थे जो इंडिया कह रहा था कि एक एक्सीडेंट है, एक इंसिडेंट है और ये मिस कैलकुलेशन हो गई है जनाब, मिस फायर हो गया। लेकिन अब पिछले चंद लम्हों के दौरान, घंटों के दौरान, जो अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट है उसने बयान जारी करके मोहर सब्त कर दी है कि ये इंसिडेंट नहीं है, ये हादसा नहीं है, बल्कि ये एक तरतीब दिया गया पाकिस्तान के खिलाफ प्लान था जो पाकिस्तान भी पकड़ने की भरपूर तैयारी कर रहा है। ये बात दूसरे नंबर के ऊपर चल के पाकिस्तान ने भी इस मामले को पकड़ के यूरोपीय यूनियन के महाज के ऊपर इंडिया को बाकायदा तौर पे लताड़ने का फैसला कर लिया है। और अब इंडिया जो है, जो पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगाता था दहशतगर्दी के, जी दहशतगर्दों के होते हुए पाकिस्तान के एटमी असासे महफूज नहीं है और ये है वो, उसका जवाब आपको देना पड़ेगा। और पाकिस्तान ने बड़े प्लान के साथ चीजें जो है इंडिया को ट्रैप कर लिया है। मैं आपको ये बताऊंगा। तीसरे नंबर के ऊपर चल के चीन ने हमेशा मुश्किल में पाकिस्तान का साथ दिया। J-10C की मिसाल ले लीजिए, इन्होंने कितने एफर्ट लगाई, राफेल को लेके आए, उसकी पूजा पाठ की, बहुत कुछ किया, लेकिन J-10C आते ही खेल सारा हो गया तमाम। अब उसके जवाब में ये ब्रह्मोस तो आपने चला लिया, लेकिन ब्रह्मोस चलाना भी पाकिस्तान के लिए नेमत साबित हुआ। किस तरीके से कि चीन ने वो तमाम सामान पाकिस्तान भेजा है कि आइंदा अगर ये कोशिश करें, अगर ये इस किस्म का कोई मिस एडवेंचर करें तो पाकिस्तान उससे पहले ही उसका इलाज कर सके। फिर मैं आखिर में आज इमरान खान ने भी इसी हमले के मुतालिक हाफिजाबाद के जलसे में बताया है कि उनके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, वो क्या क्या कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान खामोश है तो हमने इस हमले को जो है वो इग्नोर कर दिया है। ये डिटेल्स आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचते रहे। मामला है 9 मार्च का। मिसाइल गिरता है और मिसाइल गिरने के बाद इंडिया खामोश रहता है। हालांकि अगर यह हादसा था तो फौरी तौर पे एक प्रेस रिलीज जारी होनी चाहिए थी कि जनाब ये इस किस्म की एक मिस फायरिंग हो गई है, तो कोई चीज़ अगर पाकिस्तान के इलाके में गिरी है तो इसको हमला ना समझा जाए, कुछ साजिश ना समझा जाए, हमसे गलती हो गई है। चलिए, अगर पब्लिक स्टेटमेंट नहीं देनी थी तो जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं उनके जरिए पाकिस्तान को ऑफिशियली कम्युनिकेट कर दिया जाता कि ये चीज़ है। ऐसा नहीं हुआ। अब उसके पीछे वो किरदार, पूरा प्लॉट समझ आया है कि वो ऐसा क्यों नहीं हुआ। चंद घंटे गुजरने के बाद पाकिस्तान के DGISPR एयरफोर्स के वाइस एयर मार्शल के साथ खड़े होते हैं, बताते हैं कि जनाब ये तो एक सुपरसोनिक मिसाइल था जो पाकिस्तान ने गिराया है, जो पाकिस्तान के इलाके में गिरा है। और उस चीज को लेके फिर इंडिया की जानिब से एक स्टेटमेंट आती है और कहते हैं जी ये एक मिस फायरिंग थी, डायरेक्शन चेंज हुई, जो उसका नेविगेशन का सिस्टम था उसमें खराबी पैदा हुई और हमें बड़ा इसके ऊपर दुख है, अफसोस है, लेकिन खुशी की बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। लेकिन पाकिस्तान ने इस मामले को यह फैसला किया है कि हम अब UN सिक्योरिटी काउंसिल के हर मेंबर के सामने इस मामले को लेकर जाएंगे और फिर यूरोपीय यूनियन के हर मेंबर के सामने लेके जाएंगे, उनको बताएंगे कि देखें ये इनकी सेफ गार्ड्स हैं इस पूरे सिस्टम के। कल आपका हाथ बटन के ऊपर आ जाए और आप गलती से कहें जी वो एटम बम चल गया जी गलती से। उसके अलावा अगर खुदा ना खास्ता यही मिसाइल, चलें वहां पे इतनी आबादी नहीं थी, अल्लाह ना करे खुदा न खास्ता ये लाहौर की तरफ, इस्लामाबाद की तरफ, मुल्तान की तरफ या किसी भी बड़ी आबादी वाले शहर की तरफ जाता तो उसका क्या अंजाम होता। आप एट द एंड यही कहते कि जनाब एक हादसा हो गया है, मिस फायरिंग हो गई है, आप हमारी तो यहां पे तबाही मच जाती। चले, अल्लाह का शुक्र है कि हम उससे महफूज रहे। तो अब इस चीज को लेकर पाकिस्तान ने जैसे ही यह प्लान बनाया है, और चीन जाहिर बात है इसमें पाकिस्तान की सपोर्ट कर रहा है कि वो इंटरनेशनल फोरम के ऊपर इस पूरी चीज को एक्सपोज करे, इंडिया को, इंडिया के सेफ गार्ड, क्योंकि पाकिस्तान के बारे में इन्होंने बहुत प्रोपेगेंडा किया, जाली पेपर्स लिखे, जाली मीडिया के लोगों के जरिए आर्टिकल्स लिखवाए कि देखिए टेररिज्म बहुत ज्यादा है, एक्सट्रीमिज्म बहुत ज्यादा है, तो खदशा ये है कि पाकिस्तान के जो एटमी असासे हैं वो कहीं दहशतगर्दों के हाथ न लग जाएं। लेकिन इस सारे प्लॉट के अंदर अब अमेरिकन की एंट्री हुई है, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आजकल चूंकि पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल ऐसा बना हुआ है, बहुत सारे लोग उंगलियां अमेरिकन की तरफ उठा रहे हैं कि वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, वो चाहते हैं कि गवर्नमेंट्स पाकिस्तान के अंदर टाइमली ना करें। और CIA के ऊपर तो बहुत ज़्यादा बातें की जाती हैं, इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि वो हुकूमतें बनाते भी हैं, वो हुकूमतें तोड़ते भी हैं, ये जोड़ तोड़ का अमल जारी रहता है। अब स्टेट डिपार्टमेंट को एक
क्या थॉरो इन्वेस्टिगेशन हो गई है? क्या इंडिया ने अभी कहा है जी हम कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बना रहे हैं? क्या उसकी कोई रिकमेंडेशन आ गई है? इस मोमेंट तक कुछ भी नहीं आया। लेकिन अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट क्या कह रहा है? वो कह रहे हैं जी यूएस हैज नो इंडिकेशन दैट दिस इंसिडेंट वाज एनीथिंग अदर देन एन एक्सीडेंट। वो ये कह रहे हैं कि हमें इस बारे में पूरा यकीन है कि ये हादसे के अलावा कुछ नहीं था, यानी हमले और खर्चे का। आप कैसे कहेंगे? आपने तो एक पूरे तरीके से पाकिस्तान को कई तरह के पैगाम दिए हैं। आपने इस सारी सिचुएशन के दौरान पाकिस्तान को एक नया रुख दिखाया। ये एक अलग बात है कि हमने इससे बहुत कुछ सीखा है, हमें आसानियां हुई हैं और हमें अंदाजा हुआ है कि इंडियंस क्या कुछ कर सकते हैं और हमें उसके लिए कैसे तैयार रहना, उस बात को छोड़ के। लेकिन अब ये सारा कुछ करने का मकसद क्या था? पाकिस्तान की पेशेंस लेवल को टेस्ट किया जा रहा है। और पाकिस्तान के हवाले से मैं आपको खबर दूं, खबरें इस वक्त सिक्योरिटी जराए से ही आई हैं कि 9 मार्च को पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम, खासकर हमारे जो मिसाइल सिस्टम है, उसको एक्टिवेट कर दिया गया था। यह भी पाकिस्तान ने सोचा कि 24 घंटे के अंदर अंदर जवाब दिया जाए, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने फरवरी के महीने में दिया था और हमने अभिनंदन को गिरफ्तार किया था। लेकिन उस मोमेंट पे पाकिस्तान के जो आला हुकाम हैं, जिसमें मुमकिन तौर पे प्राइम मिनिस्टर भी शामिल हैं और जिसमें सिक्योरिटी के लोग भी, उन्होंने कहा जरा एक बार देख लें, उनसे पूछ लें कि लड़ाई अगर हमने लड़नी है तो फिर दिन दिहाड़े लड़ी जाएगी, जैसे हमने बालाकोट वाले मामले के ऊपर जवाब दिया था। तो अब इस सारी सूरत हाल के दौरान फिर अंदाजा ये होता है कि ये सारा अमेरिकन आशीर्वाद या थी, या कम अज कम उनको सपोर्ट थी कि अगर कोई मामला गड़बड़ हो गया, पाकिस्तान ने हमला कर भी दिया, पाकिस्तान को जवाब दिया, तो हम उसको संभाल लेंगे। अगर ये मामला पाकिस्तान और इंडिया का है और इंडिया ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बनाई है, उसकी कोई तहकीकात अभी तक नहीं हुई, क्यों उसकी रिपोर्ट नहीं आई, तो अमेरिकन इसकी जस्टिफिकेशन क्यों दे रहे हैं? अमेरिकन पहले से जजमेंट हमारे ऊपर सामने क्यों ला रहे हैं जी हमें ये एक्सीडेंट और इंसिडेंट है? वो तो कह रहे हैं जी हम अभी इसकी जो इन्वेस्टिगेशन करेंगे। आपने इन्वेस्टिगेशन से पहले पूरी की पूरी जो है वो जजमेंट दे दिया। लेकिन सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का दोस्त चीन एक बार फिर मदद को आ गया। ये तो मामला हो गया डिप्लोमेटिक चैनल्स के ऊपर पाकिस्तान उठाएगा। अगली सतह के ऊपर इस ब्रह्मोस को मैंने कल आपको बताया था कि रिवर्स इंजीनियरिंग को लेके बहुत तकलीफ हो रही है इंडियंस को, और उनका खदशा ये है कि पाकिस्तान चाइना के साथ मिलके इसको रिवर्स करेगा। और मैंने टोमाहॉक मिसाइल की मिसाल आपको दी थी, जो अमेरिकन मिसाइल था 98 के अंदर बलूचिस्तान के इलाके में गिरा, और मुमकिन तौर पर कहा जाता है जी पाकिस्तान उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग कर ली, ये बाबर क्रूज मिसाइल के हवाले से। अब चाइना ने पाकिस्तान को इस मिसाइल को रोकने के लिए मिसाइल डिफेंस सिस्टम, वो मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो चीन की फौज इस्तेमाल कर रही है, ये नया नहीं बनाया गया, यानी कोई तजर्बाती नहीं है, जिसको खुद उनकी फौज इस्तेमाल कर रही है, वो पाकिस्तान के हवाले कर दिया गया है। यानी करने का फैसला हो गया तो कर दिया गया। बताया गया है कि YLC-8E जो है UHF, इस रडार को पाकिस्तान के हवाले किया जा रहा है और ये चाइनीज फौज इस्तेमाल कर रही है। और ये जो इंडियन ELM 2090U UHF है, उसको काउंटर करने के लिए लाया जा रहा है। और ये 3D एंटी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को भी आप समझे कि उसको स्टेल्थ टेक्नोलॉजी जो अपने आप को रडार से बचाने के लिए होती है, उसको भी डिटेक्ट कर सकता है। और फिर F-22 और F-35 जो अमेरिकन तैयारे हैं, उनको भी डिटेक्ट कर सकता है। और बताया गया है कि 500 किलोमीटर दूर से तैयारे को ये, और 700 किलोमीटर दूर से मिसाइल्स को डिटेक्ट करता है। इनका जो ख्याल था, जो इन्होंने एडवेंचर किया, वो इनके गले पड़ गया। पाकिस्तान के लिए वो चीज़ जो है वो उसके हक में साबित हुई है। पाकिस्तान का दोस्त चीन भी उसकी मदद को आ गया, जो कि इनको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। आज प्राइम मिनिस्टर ने भी इस मिसाइल हमले के ऊपर पब्लिकली पहली बार बात की है। गो के पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस ने बात की है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने बात की है, DGI SPR ने बात की है। अब से थोड़ी देर पहले प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो बातचीत कर रहे थे एक जलसा आम से हफ्जाबाद के अंदर। उन्होंने कहा कि ये इंडिया ने एक मिसाइल फेंका जी पाकिस्तान के इलाके में। उन्होंने कहा कि हमने तहम्मुल का मुजाहरा किया है और दुनिया उसकी तारीफ कर रही है। हत्ता कि इंडिया के अंदर बैठे हुए लोगों ने कहा है कि अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान उस वक्त थोड़ा सा होल्ड ऑन ना करता, या ये ना सोचता कि पहले इनसे एक्सप्लेनेशन मांग ली जाए और पाकिस्तान फौरन रिटेलिएट करता, तो जरा इमेजिन कीजिए कि एटमी जंग होते होते बची इनकी ये बटन्स के ऊपर हाथ गलत लगाने से, क्योंकि इनको तो अंदाजा ही नहीं कौन सा बटन कब दबाना है। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम अपना दिफा करना भी जानते हैं, हमारे पास और ऑप्शंस भी हैं जिसको दिल्ली में महसूस किया जा रहा है। वो और ऑप्शंस के ऊपर गौर करिए, पाकिस्तान क्या कर सकता है। ये अब तक की अपडेट्स थी। मुझे उमर दराज गोंदल को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके इस बातों का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।